हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे पशुओं में होने वाले डिजीज़ निमोनिया के बारे में। इस वीडियो में हम बताएंगे कि निमोनिया का कैसे पहचाने, निमोनिया का क्या क्या सिम्टम्स होता है और निमोनिया का कैसे ट्रीटमेंट किया जाए। निमोनिया को आमतौर पर फेफड़े की सूजन या फेफड़े की संक्रमण भी कहा जाता है। अब हम बात करेंगे निमोनिया में क्या क्या लक्षण दिखाया जाता है। पहला, पशुओं में बुखार आना। दूसरा, खांसी होना। तीसरा, सांस लेने में कठिनाई होना। चौथा, नाक से पोंटा आना। पांचवा लक्षण, पशुओं की फेफड़े में से घर्राहट की आवाज़ें आना। एक मेन लक्षण, यदि कोई भी पशु निमोनिया से संक्रमित है तो वो ज़्यादातर घाम में बैठना पसंद करेगा। अब हम बात करेंगे कि निमोनिया के ट्रीटमेंट कैसे किया जाए। निमोनिया के ट्रीटमेंट के लिए सबसे पहले हम उपयोग में लेंगे सेफ्ट्रिक्सोन इंजेक्शन, जो एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है, जो ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव दोनों में काम करता है। टेम्परेचर कम करने के लिए हम लेंगे मेलोक्सिकेम एंड पैरासीटामोल इंजेक्शन। तीसरा इंजेक्शन हम लेंगे डेक्सोमेथासोन डेक्सोना। यदि पशु गाभिन है तो उसमें हम डेक्सोना के बदला सीपीएम इंजेक्शन लगाएंगे। चौथा, इसमें हम टैबलेट को उपयोग में लेंगे इंड्रोफ्लोक्सासिन इंड्रोक्योर टैबलेट 150 mg। ये सभी इंजेक्शन हम लगातार 3 से 5 दिन तक लगाएंगे। हमारे वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। इसी तरह हमारे वीडियो देखते रहिए, हमें सपोर्ट करते रहिए।